हाय एवरीवन, फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारी एक नई वीडियो में। सो गाइस, आज की वीडियो में आप सभी को कॉमेडियन वीडियो की कुछ बैकग्राउंड साउंड्स इफेक्ट देने वाला हो। जी गाइस, कॉमेडियन वीडियो की कुछ बैकग्राउंड साउंड्स इफेक्ट देने वाला हो। जिस सभी इफेक्ट्स देने वाला हो सभी को डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो बिना कोई टाइम वेस्ट करते वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, आप चैनल में नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास वाला बेल को ऑल पे कर दीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Denied. Run. Bruh. I believe I can fly. Game over.